वीडियो स्टार्ट करने से पहले लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एंड बेल आइकन दबा देना, कमेंट कर देना। वेलकम टू यूट्यूब चैनल। तो आज हम खेल रहे हैं फिर से एक बार रैली फ्यूरी। तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर एंड कमेंट कर देना एंड बताना आप लोग को वीडियो मेरी अच्छी लगती है या नहीं। एंड गाइस आप लोग कमेंट्स में ये भी बताना कि मेरा इंट्रो आप लोग को कैसा लगा। तो अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो, घंटा दबाओ। एंड गाइस मैंने नया स्पीकर ख़रीदा है, तो आप लोग बताना कैसी वॉइस आ रही है मेरी। यस, मैंने नया स्पीकर ख़रीदा है। आप लोग प्लीज़ बताना गाइस, मुझे खुशी होगी गाइस प्लीज़। ओ भाई क्या गर्मी हो रही है भाई। भाई एसी हो भाई। तो दाइच आज हम खेलने वाले हैं तलतित मोद। तो बहुत गर्मी हो रही है। तो गाइस सिर्फ 12 व्यूज़ बाकी है मेरे फेस रिवील के लिए। मेरे फेस रिवील के लिए 20 व्यूज़ बाकी है, 12 व्यूज़ बाकी है गाइस सिर्फ। एंड गाइस सॉरी, मैं फेस रिवील नहीं कर सकता 500 व्यूज़ पर, नहीं कर सकता गाइस। 5K पे कर दूंगा, लेकिन एक स्पेशल चीज़ आ रही है गाइस, सून जल्दी आएगी। तो गाइस हम जीत चुके हैं फर्स्ट राउंड। अब सेकंड राउंड पर चलते हैं। तो अब खेलते हैं हम ग्रीन फील्ड। तो गाइस आप लोग को प्री हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। यस आज तो 5 है या 4 है? आज है 5, यस 5 है। अरे गाइस मैं आपको रिवील कर दूंगा गाइस। 2 सीक्रेट्स आ रहे हैं 500 व्यूज़ पर। फर्स्ट सीक्रेट है मैं टूनाइट अपडेट्स डालूंगा 500 व्यूज़ के बाद से। एक तो हो गया, दूसरा मैं बाद में बोलता हूँ गाइस आप लोग को। गाइस ये सो भाई साहब। तो गाइस लेकिन फेस रिवील होगा, ज़रूर होगा, पर होगा 5K या 500K पर। 500K हो भी प्लीज़ यार, 500K करा दो ना। 100K तो करा दो गाइस, मुझे सिल्वर प्ले बटन मिल जाएगा गाइस। एंड थैंक्स फॉर 488 व्यूज़। गाइस आप लोग देख के सिर्फ चले जाते हैं, कोई सब्सक्राइब नहीं करता। प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, शेयर कर दो। तो हम ये भी राउंड जीत चुके हैं। नाम लेते ही लॉक खुल जाएगा। तो गाइस हम लोग दूसरा गेम खेलते हैं। गाइस चलते हैं नेक्स्ट गेम पर। हम दूसरी गेम पर आ चुके हैं।
तो गाइस यस तो गाइस this video is sponsored by voice lock screen application. गाइस मैंने मजाक किया है। तो गाइस ये वीडियो कौन सा भी स्पॉन्सर्ड नहीं है। अभी गाइस बोर मार रहा है, कुछ लगाते हैं, रुको। तो ये लगा लिया है। आप लोग को सुने आ रही है कि नहीं आ रही है मुझे नहीं पता। अरे भाई आते ही मर गया। ठहरो गाइस, अब आ रही होगी गाइस आप लोग। मैं कुछ भी नहीं बोलूंगा। तो गाइस ये वीडियो यहीं पर ख़त्म होती है। आपको कैसी लगी वीडियो? मुझे तो बहुत मज़ा आया। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर एंड कमेंट कर देना। टिल देन टेक केयर एवरीवन एंड बाय बाय। टिल देन टेक केयर एवरीवन एंड बाय बाय।